friends, how are you all? So today we will revise E sound words. E sound words. Okay, all the words we will revise today because E sound words has been completed. Okay, speak with me. B at bed, R at red, L at lead, F at fed, egg, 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 L egg leg, B egg beg, K egg keg, B L bell, V L well, T L tell, F L fell, N at net, G at get, W at wet, L at let, P at pet, H and hen, P and pen, D and den, T and ten, J at jet. Okay, तो रिवाइज इट. ओके, तो मैम विल टेल यू द मीनिंग्स. ब एट बेड, बेड जिस पे आप सोते हो. र एट रेड, रेड इज अ कलर. ल एट लेड, लेड होता है पीछा, पीछे रह जाना, लेड. फ एट फेड, जब आप किसी को फीड देते हैं तो उसको बोलते हैं फ एट फेड. एग, एग संडे हो या मंडे रोज खाओ अंडे. ल एग लेग, लेग मीन्स टांग. ब एग बैग, बैग मीन्स भीख मांगना. ओके. प एग पैग, जब क्लोथ्स के ऊपर मम्मा चिमटी सिलगाती हो तो उसको बोलते हैं प एग पैग. क एग कैग, कैंग पर जिसमें वाटर डालते हैं. ब एल बेल, बेल घंटी को बोलते हैं. व एल वेल, कुआं जो होता है उसको वेल बोलते हैं जिसमें वाटर होता है. ट एल टेल, टेल बोलते हैं बताने को. फ एल फेल, फेल मीन्स गिर जाना. न एट नेट, नेट होता है जाली, राइट. गेट होता है जब किसी चीज से कोई चीज़ मिलती है तो उसको बोलते हैं गेट, राइट. व एट वेट, वेट होता है गीला, जब आपकी यूनिफॉर्म वेट होती है उसको बोलते हैं व एट वेट. ल एट लेट, लेट मीन्स आ जाओ, लेना, आ जाओ. प एट पेट, डॉग इज़ अ पेट एनिमल, कैट इज़ अ पेट एनिमल. ह एन हैन, मुर्गी, हैन मुर्गी को बोलते हैं. प एन पेन, पेन जिससे राइटिंग करते हैं. ड एंड डेन, डेन मीन्स लॉयंस हाउस इज कॉल्ड डेन. लॉयन जहाँ पे रहता है उसको क्या बोलते हैं? डेन. ट एंड टेन, 10 को 10 बोलते हैं, 10. ट एंड 10. ज एट जेट, एरोप्लेन होता है उसको जेट बोलते हैं, राइट. तो मीनिंग्स आई हैव टोल्ड यू. ओके, so you have to write in your notebooks ये E sound words. Tomorrow ma'am will give you name the pictures of E sound words family, right? Okay, bye bye, thank you.